सिरप डेरिफाइलिन टी, इसके अंदर टर्बुटैलिन सल्फेट, ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड, गुआफेनेसिन और मेंथोन सॉल्ट आता है। ये सिर्फ वेट कफ यानी कि गीली खांसी और कफ वाली खांसी के लिए काम आता है। और जो टर्बुटैलिन साल्ट होता है इसके अंदर, जो श्वास की तकलीफ को कम करता है। ये जाइडस कंपनी द्वारा निर्माण किया जाता है इसका। इसकी मार्केट प्राइस है वो 142 रुपये होती है और ये वेट के अनुसार और एज के अनुसार इसका डोज दिया जाता है। बेस्ट सिरप फॉर वेट कफ।